एंड अभी मैं अभी खाना खा रही हूँ एंड सब्जी में थोड़ी मिर्ची ज़्यादा थी, इसलिए वजह मैं खाना खा रही थी एंड जस्ट नाउ सब्जी में मिर्ची थोड़ी ज़्यादा थी, उसकी वजह से हिचकी आ रही है। सो दैट्स व्हाई आई थॉट कि मैं अभी खाना खाते खाते और वीडियो भी शूट कर लेती हूँ, क्योंकि मेरे को हिचकी बहुत ज़्यादा आ रही है। तो यहाँ पे अभी ये ज़्यादा अच्छा दिख रहा है, ठीक है, लाइक दैट। मैंने ना अपनी मतलब सब्जी के साथ आज रेड वाली मिर्ची भी ली थी, शायद उसी की वजह से ऐसा हो रहा है। लेकिन मिर्ची बहुत ज़्यादा आ रही है, बहुत ज़्यादा तेज है ये मिर्ची। मैंने सोचा कि वीडियो भी शूट कर लेते हैं। फिर से बहुत स्पाइसी है। पता नहीं ये कब तक रुकेगी। ये पानी की वजह से अभी नहीं रुक रही है। मैंने एक लोटा पानी पी लिया है, एक लोटा भर के, ये वाला। लेकिन फिर भी ये नहीं रुक रही। तो गाइस अभी मेरे हस्बैंड ने मुझे पूछा कि मैंने उसके जेब से 1000 रुपए क्यों निकाले, और जस्ट मेरी हिचकी रुक गई है। तो ये बहुत ही खतरनाक वाला सीन हो गया है। मतलब अभी मेरे को बिल्कुल हिचकी नहीं आ रही है। मैं डर गई थी शायद इस वजह से, आई डोंट नो। वो क्या बोलते हैं, उस आपके ऊपर अगर कोई खतरनाक मतलब गलत इल्ज़ाम लगाया जाए तो आपका दिमाग बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाता है। शायद उस वजह से मतलब मेरे को हिचकी अब बिल्कुल नहीं आ रही है, बिल्कुल रुक गई है। जस्ट नाउ अभी अभी रुकी आपके सामने। मैंने कोई कैमरा में कट नहीं किया है, ना कोई एडिटिंग की है। एज इट इज जैसा वीडियो था ना वैसा ही किया है।
तो अभी आप लोग देख सकते हैं कि मेरी इसकी जस्ट विद इन फ्यू सेकेंड्स रुक गई है। तो अभी मैं खाना खा रही हूँ, अभी तक मेरा थोड़ा सा बाकी है, तो मैं उसको खाऊंगी और ये वीडियो में ज़रूर से यूट्यूब पे अपलोड करने वाली हूँ। सो आप लोग अगर चाहते हैं तो इस वीडियो को देखिए, और अगर आपको वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को बेल आइकन के साथ, जिससे कि आपको हर वीडियो नोटिफिकेशन मिलेगा। और इस वीडियो में कूलर का साउंड था, क्योंकि बिकॉज मैंने जस्ट ऐसे ही शूट किया था। मैंने सोचा था कि मैं इस वीडियो को अपलोड नहीं करूँगी, लेकिन फाइनली आई थॉट कि मुझे इस वीडियो को अपलोड करना चाहिए, और मैं भी कर रही हूँ। सो या अभी मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए डू टेक केयर सेल्फ, बाय।